हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है जी। उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। तो अभी है जी दोपहर होने वाली, 11 बजे का टाइम है और सारे जानवर आप देख सकते हैं जी। वो वाली दो खुरलियाँ हैं, एक ये है और इधर भी ये 3 खुरलियाँ हैं। तो सारे जानवर बांध दिए हैं जी। ये सामने दरख्त हैं किक्कर के हरे हरे, इनके नीचे तो खुरलियों को हम कर रहे हैं जी साफ़। तो आपको दिखाते हैं, ये देखें जी, इसमें ये थोड़ा सा घास बचा हुआ है तो इसको साफ़ कर देंगे। और इसमें ये नमक का ढेला पड़ा हुआ है जी, जानवर इसको चाटते रहते हैं, हाजमे के लिए अच्छा होता है। और वो वाली खुरलियाँ भी साफ़ करेंगे। और इस खुरली पे बड़े जानवर खोल के 2 बकरियों को बांध दिया गया है, इनको घास डाला गया तो ये अभी खा रही हैं। और ये भी एक खुरली है जी बकरियों की, यहाँ से अभी खोल ली है। और इधर ये खुरली और है जी बकरियों की, इनको भी घास डाला है। तो ये एक बकरी है और इसके 3 ये बच्चे हैं, तीनों लेले हैं जी, बकरे हैं। अभी ये खड़े हुए हैं। तो ये लेले जो आपको दोस्तों सामने नज़र आ रहे हैं जी, ये हैं जी कोई 4-4 महीने के हो चुके हैं, देसी नस्ल के हैं जी ये लेले। ये घास खा रहे हैं। तो अभी इतनी धूप नहीं है, आसमान पे आपको दिखाते हैं जी, बादल है, ये देखें जी। तो कभी धूप निकल आती है और कभी साया हो जाता है बादलों का, इसलिए ये बकरियां अभी घास खा रही हैं। और ये एक और खुरली है, इसमें भी नमक पड़ा है तो इसकी भी सफाई करेंगे और आगे चलते हैं। तो ये एक खुरली साफ़ कर ली गई है, ये देखें जी, ये देखें बिल्कुल साफ़ है। तो असर के टाइम जब तकरीबन 3:30-4 बजे इसमें हम चारा डालेंगे तो ये सूख चुकी होगी, इसमें नमी वगैरह नहीं रहती। सफाई करने का ये एक फ़ायदा है जी। एक और खुरली है आगे, इसमें से ये देखें ये घास निकाल रहे हैं, ये चेक करेंगे। नीचे चादर बिछाई हुई है, निकाल के इसको कचरे के ढेर पे फेंक देंगे और खुरली को खुश्क होने के लिए छोड़ देंगे। ये अभी निकाल रहे हैं। नीचे एक चादर बिछाई हुई है ये वाली, इसमें ये डाल रहे हैं और फिर कचरे का ढेर है उस पर ये डालेंगे। ये वाला है जी कचरे का ढेर, तो उस पर अभी ये देखें ये उठा रहे हैं पल्ली को। और ये कचरे पे आ गया है, जो बकाया घास बच जाता है जी उसको डाल देते हैं जी हम ऐसे कचरे पे, खुरलियाँ साफ़ कर देते हैं अगले टाइम के लिए। तो ये जानवर हैं जी, एक ये डारा है, ये देखें जी। और इसके ऊपर ये दरख्त हैं जी किक्कर के सायादार, बहुत खूबसूरत और हरे खजूर, बहुत ज़बरदस्त, ये देखें। तो वो जानवर भी बंधे हुए हैं दरख्तों के नीचे, ये वाले। और इधर भी, और ये कुछ इस धारे के नीचे ऊपर इसके छत डाली हुई है, लेकिन साया जो दरख्तों का वो ज़्यादा है जिसके ऊपर। ये वाले किक्कर भी हैं, ये वाले, और इस तरफ भी है। तो ये देखें ये सारा अभी डेयरी फार्म जो है ना खाली हो चुका है, जानवर अभी खुरलियों से हटा लिए गए हैं। तो जैसे ही शाम होगी दोबारा जानवर खुरलियों पे आएंगे और इनको डालेंगे जी चारा। सारी रात ये बाहर खड़े रहेंगे जानवर और फिर साइड में बांधेंगे अगली सुबह। तो ये है जी चारपाई, इधर बच्चे खेलते रहते हैं, जैसे को सामने आपको नज़र आ रहे हैं, ये देखें जी ये बच्चे फिर रहे हैं, इधर बैठ जाते हैं आके चारपाई के ऊपर। और साए में अभी ये थोड़ी धूप में पड़ी हुई है तो फिर इधर ये साए में कर लेंगे इसके कर के नीचे। और फिर सारा दिन इधर भी बैठते हैं, जब ये बच्चे चले जाते हैं तो कोई ना कोई बड़ा इधर आ जाता है माल के पास। तो ये थी जी हमारी आज की वीडियो, सुबह के टाइम डेयरी फार्म में। तो बताइए कैसी लगी और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा जी। बहुत शुक्रिया जी।